नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं अपने फेवरेट स्ट्रीमर डायनेमो भाई का क्लिप। तो यार यहाँ पे डायनेमो भाई के हाथों में होता है AKM एंड उनके ओपोनेंट के हाथों में होता है डेजर्ट ईगल। तो आइए देखते हैं कि भाई कौन किसको फिनिश करता है। ये कुछ ज्यादा जल्दी फाइट नहीं स्टार्ट अबे वो न्याते हुए थे ना। भाई कसम से भाई बहुत बढ़िया। अरे डायनो मेरे को सीधा डेजर्ट ईगल पड़ा ब्रो, सीधा डेजर्ट ईगल पड़ा। और भाई यार सीधा डेजर्ट ईगल पड़ गया। तो यार डेजर्ट ईगल सीधा ही पड़ेगा, उल्टा तो पड़ेगा नहीं। एंड यार ओपोनेंट लगी नहीं है भाई, उसका स्किल ज्यादा है एंड पिस्टल का पावर से डायनेमो को फिनिश कर दिया। कर दो यार, तुम्हारे पैसे थोड़ी ना कट रहे, कर दो।